हेलो दोस्तों, मेरा नाम जतिन है और आज हम एक और अपना कंटिन्यूशन में जो केस चल रहा था, जो कि है हमारा A1990 2018 मैकबुक मॉडल है 15 इंच में, और बोर्ड पार्ट नंबर है 20-0141041। अब एक्चुअली में इसमें अगर आपने मेरी पहली इसकी वीडियो देखी होगी, मैं इसको टैग कर दूंगा इस वीडियो को। तो उस वीडियो में क्या था, इसमें आपका अगर मेरे को अच्छे से याद है तो इनिशियली 3v3 G3H शॉट थी, 0 ohms टू ग्राउंड थी। यहाँ पे मैंने शॉटिंग निकाली, आउटपुट पे वोल्टेज देके पता चला कि यही हमारा ELC आपस में इंटरनली शॉर्ट थी। ELC चेंज करी, उसके बाद फिर इसमें PMU डैमेज था, हमारा PMU इसमें रिप्लेस किया। और फिर हमारा 20 वोल्ट बूस्ट नहीं हो रहे थे सक्सेसफुली, उसमें हमारी ये CD ख़राब थी, तो CD चेंज करी हमने उसमें। अब उसके बाद ये बोर्ड रिकवरी मोड में था। हाँ, उसके बाद ये बोर्ड रिकवरी मोड में था। रिकवरी मोड से ये रिवाइव नहीं हो पाया। रिवाइव होने के बाद मैंने इसको रिस्टोर किया। रिवाइव से जब फेल्ड हो गया तो उसको कस्टमर की परमिशन लेने के बाद मैंने इसको रिस्टोर किया। सक्सेसफुली रिस्टोर हो गया, बट उस टाइम पर डिस्प्ले नहीं था इसमें। फिर मैंने आप वीडियो बंद कर दी थी ये कह के कि इसको मैं अल्ट्रासोनिक क्लीन करूँगा। अब ये बोर्ड अल्ट्रासोनिक क्लीन हो चुका है। अल्ट्रासोनिक क्लीन होने के बाद ये बोर्ड ऑन हो गया, डिस्प्ले दिया इसने, एप्पल लोगो वगैरह सब कुछ आया। उसके बाद बूटिंग इसमें मैंने OS इंस्टॉलेशन के लिए लगाया। कस्टमर का आईडी पासवर्ड हटाकर, मतलब कस्टमर का iCloud हटाकर मैंने OS इंस्टॉलेशन के लिए लगाया इसमें। तो OS इंस्टॉल हो गया सक्सेसफुली। बट ये क्या कर रहा है, अब जैसा कि मेरे को सस्पेक्टेड था पहले भी कि इसमें CPU रिप्लेस करना ही पड़ेगा, क्योंकि इसमें पहले GT कोर नहीं बन रही थी। अब करंट सिचुएशन ये है कि इसमें GT कोर जनरेट हो रही है और डिस्प्ले भी आ रहा है। बट एज सुन एज मैं इस पर स्ट्रेस टेस्ट पे रन करता हूँ, यानी कि इसके CPU को स्ट्रेसफुली कुछ काम कराता हूँ, CPU इंटेंस काम कुछ कराता हूँ मैं इसमें, तो इसकी हीट सिंक बहुत ज़्यादा, मतलब नॉर्मल टेम्परेचर से काफ़ी ज़्यादा गर्म हो रही है। और ये बोर्ड, ये इसके सिस्टम रिपोर्ट में CPU कोर ज़ीरो फेल हो रही है। दैट मीन्स कोर ज़ीरो से मतलब नहीं है उसमें, मतलब यही है कहने का कि डायग्नोसिंग में इसका CPU ख़राब है। इनिशियली भी इसमें CPU ख़राब था, अल्ट्रासोनिक के बाद वो फंक्शन करने लगा, आई डोंट नो व्हाई। बट इनिशियल स्टार्टिंग से ही इसमें CPU हमें रिप्लेस करा था पार्ट 1 से। तो अभी भी अगर मैं इसको ओके, तो अगर मैं अब इसमें पावर प्लग इन करता हूँ, अब अगर मैं इसमें पावर प्लग इन करता हूँ तो 5 वोल्ट्स सक्सेसफुल बूस्ट होगा 20 वोल्ट्स पे। 08 SSD बूट हो गई। मेरा मेन बोर्ड भी ऑन हो गया है। ओके, 105 वेरिएशन आ रहा है। पहले इसमें वेरिएशन नहीं था, ये कांस्टेंट करंट लोड पे खड़ा रहता था। अब इसमें काफ़ी वेरिएशन है और इसमें GT कोर भी जनरेट हो रही है। आई शो यू। नाम प्रिंट कर देता हूँ और अपने लॉजिक बोर्ड को दोबारा से एक बार ऑन करूँगा। डिस्कनेक्ट करी पावर, पावर डिस्कनेक्ट करा, और अब मैं इसमें, ये हमारी GT कोर है जो कि इससे पहले जनरेट नहीं हो रही थी, वीडियो के एंड में आप देख सकते हैं। दोबारा पावर कनेक्ट करी मैंने, 5 वोल्ट्स पे है। 20 वोल्ट्स, बोर्ड ऑन हो गया। ओके, GT कोर जनरेट हुई, बंद हो गई। दोबारा GT कोर जनरेट हुई और बंद हो गई। तो ये हमारा नॉर्मल जो आना चाहिए था वो ये है। तो इनिशियली ये नहीं हो रहा था, तो मेरे को पहले भी CPU सस्पेक्टेड था
एंड अभी भी मेरे हिसाब से इसमें सेम बिहेवियर नहीं, अभी वी कोर जनरेटेड है। पहले हमारी वी कोर भी बंद हो जाती थी, सारे बोर्ड ही काम करना बंद कर देता था हमारा। ओके, तो इस वीडियो में हम उस वीडियो को, उस चीज़ को कंप्लीट करते हुए इसमें हम इसका सीपीयू रिप्लेस करेंगे। सीपीयू ऑलरेडी प्रिपेयर कर चुका हूँ मैं। अब मैं उसको स्ट्रेस टेस्ट पे लगाऊँ, उसके बाद आपको दिखाऊं कि ये कैसे बंद हो रहा है, तो वो थोड़ा लॉजिकल नहीं होगा। आपको थोड़ा मेरे वर्ड पे भी विश्वास करना पड़ेगा। अब बोर्ड वर्क कर रहा है। सीपीयू का काम सिर्फ उतना ही नहीं है कि सिर्फ आपका नॉर्मली वर्क, मतलब डिस्प्ले दे दिया और सीपीयू ठीक है, ओएस बूट हो रहा है तो ठीक है। सीपीयू के कुछ टेस्ट होते हैं जो कि उसको पास करने ज़रूरी होते हैं, यानी कि वो अंडर लोड कैसा परफॉर्म कर रहा है, वो सारी चीज़ें बहुत मैटर करती हैं। क्योंकि कस्टमर ऐसा नहीं करेगा ना कि आपको लैपटॉप रिपेयर करा के लेके जा रहा है, फिर उस वो कहेगा कि नहीं नहीं आप तो इस पर स्ट्रेस मत डालना। मतलब कि हम ऐसा कस्टमर से एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वो सीपीयू पे स्ट्रेस ना डाले। ऑब्वियसली हाई परफॉर्मेंस मशीन है, इस पर हर कोई स्ट्रेस पड़ता ही पड़ता है, और ये हाई परफॉर्मेंस के लिए ही ये मशीन्स बनी है, डिज़ाइन हुई है। तो वी कैन नॉट एक्सपेक्ट फ्रॉम कस्टमर कि वो उस पर स्ट्रेस ना डाले। ओके, और उनको एक रिलायबल सोल्यूशन देना हमारा एक तरीके से कर्तव्य है। और अगर आपको दिख रहा है कि हाँ आपका सीपीयू में फॉल्टी है और आपको पता है, मैंने ऑलरेडी कस्टमर को इन्फॉर्म कर दिया है कि अल्ट्रासाउंड करने के बाद चल गया है वो, बट अभी हमारा जो स्ट्रेस टेस्ट है उसको पास नहीं किया है आपके बोर्ड ने। और जैसे कि हम इसमें देख सकते हैं, सीपीयू पे हमारा कुछ स्क्रैचेस के निशान हैं, जो कि एक देखें तो एक लाइफ स्पैन एक्सपैन, मतलब मैं इसको ऐसे रीड करता हूँ कि ये एक सीपीयू की लाइफ स्पैन बताते हैं। ओके, this is a 2.2 gigahertz CPU. We will be installing a 2.6 gigahertz CPU। SR नंबर इसमें है SR3YY। सेम CPU होगा, SR3YZ सीरीज के साथ होगा। ओके, सेम A1990 सीरीज से ही वो CPU रिमूव्ड है, बट उसका लाइफ स्पैन काफ़ी अच्छा है, तो उसमें कोई सच इशू नहीं आएगा। सारे सीपीयू रिप्लेसमेंट्स में हमारी एक वारंटी होती है, जिसको उसकी उम्मीद से तो कई ज़्यादा गुना आगे जा के ही सीपीयू डेड होते हैं। इतनी जल्दी सीपीयू डेड होते नहीं है अनलेस अनटिल कोई उसमें गड़बड़ी नहीं करता। तो ये सीपीयू रिवॉल्व है मेरे पास, देख सकते हैं, ये मैंने रिवॉल्व करके रखा हुआ है। तो ये सेम वही स्ट्रिप जो यहाँ पर लग के आती है मैकबुक मॉडल्स में, SR3YZ। देता हूँ अच्छे से, थोड़ा साफ दिखेगा।
much better. Okay, no scratches. ओके बिल्कुल क्लीन सीपीयू है और रीबॉल्ड है, रेडी है इंस्टॉल होने के लिए. हाँ, तो अब बस इसको मैं बीजीए स्टेशन पे लेके जाऊंगा और फटाफट इसमें सीपीयू रिमूव करता हूँ, अपना ग्राउंड रिमूव कर देता हूँ. CPU is out. इसके अंदर सीपीयू के नीचे क्या कंडीशन है. ठीक है, इसमें ये आपका जो ये तो फ्लक्स है, ये आपका मेरे को वो लग रहा है थर्मल पेस्ट लग रहा है. ये किसी तरीके का थर्मल पेस्ट है और थर्मल पेस्ट जहाँ तक है इसका रीज़न हो सकता है, बट मैं फिर भी कोई चांस नहीं लूँगा. हमने कस्टमर को सीपीयू रिप्लेसमेंट बोला है तो हम सीपीयू रिप्लेसमेंट करेंगे. इसमें माइट बी 1% चांस है कि इसमें सीपीयू रीबॉल काम कर जाए, बिकॉज सीपीयू के नीचे मेरे को इसमें आपको देख सकते हैं वो मिला है, थर्मल पेस्ट मिला है. 1% चांस है कि इस टेस्ट में जो ये रीसेट हो रहा है या बंद हो रहा है सीपीयू, उसके पीछे का रीज़न आपका क्या कहते हैं ये थर्मल पेस्ट हो सकता है जो कि सीपीयू के अंदर जा चुका है. अभी क्यों गया है, कैसे गया है, हमें नहीं पता.
ओके, सीपीयू बिल्कुल जो सीपीयू लगने की जगह पर है, जो सॉकेट है बिल्कुल परफेक्ट है। फाइनल स्टेप बचा है जो कि है सीपीयू की प्लेसमेंट। थोड़ा सा और फ्लक्स, और हम लगाएंगे अपना न्यू सीपीयू SR3YZ। परफेक्ट, बिल्कुल परफेक्ट परफेक्ट। सीपीयू अलाइंड है और रेडी है लगने के लिए। दोबारा लगा देते हैं इसको। ओके, CPU is placed। अलाइनमेंट देख लेते हैं कैसा लगा है। बिल्कुल परफेक्ट अलाइन हुआ है, कहीं से भी उठा हुआ नहीं है। ओके, तो टेस्टिंग पर्पस के लिए इस पर हीट सिंक लगाते हैं और हीट सिंक डाल देगा ना।
let's see if we have a V core, GT core. Okay, 20 volts, 07, 133, 'V core, GT core. ओके, सो वेरिएशन है, काफ़ी अच्छा खासा वेरिएशन है. तो GT कोर प्रेजेंट है हमारी अभी, V कोर भी प्रेजेंट है. V कोर और 0.8 वोल्ट पे कांस्टेंट है. ये दूसरी कोर भी एज कोर 2 ठीक है, बिल्कुल ये भी काम कर रही है. दिस इज आवर कोर 1, दिस इज GT कोर 1 एंड दिस इज कोर 2. ओके, और आपको करंट कंजप्शन में एक बार दिखा देता हूँ, थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा आपको भी. ट्वेंटी वोल्ट्स. ओके, लेट्स वेट. 141, 137, 140. तो अब वेरिएशन में काफ़ी डिफरेंस है. अब लो आएगा क्योंकि डिस्प्ले आने वाला है एंड डिस्प्ले. तो जब वेरिएशन लो हो जाता है हमारा, मतलब करंट कंजप्शन लो हो जाता है, हाई जाता है, उसके बाद दोबारा लो आता है, तो उस टाइम पर हमारा डिस्प्ले आ जाता है. तो वेरिएशन में बता रहा है वी हैव सक्सेसफुल बूट. ओके, इतना ये यहाँ पर एक्सटर्नली बूट होता है. मैं इतना इसकी हाउसिंग लेके आता हूँ. ओके, उसके बाद इसको हम मैक्स 2 मिनट्स के लिए स्ट्रेस टेस्ट पर डालेंगे ताकि वेरीफाई कर सकें कि कोई ऐसा इशू तो नहीं है. उसमें न्यू बैटरी भी चाहिए होगी बिकॉज ये थोड़ा देख सकते हैं सोलन है, थोड़ी फूल गई है बैटरी इसकी. तो बैटरी हेल्थ भी अच्छी नहीं है. बट फॉर नाउ अभी के लिए तो जो रैंडम शटडाउन हो रहा था इसमें, हमें तो वो टेस्ट करना है कि क्या CPU रिप्लेसमेंट सक्सेस हुआ या नहीं हुआ. तो टेस्ट दैट. इनिशियली उसमें लिखा था 2.2 गीगाहर्ट्ज. लेट्स सी क्या क्या था है. 080 बैटरी चार्जिंग स्टार्ट हो गई. वी हैव अ फैंस पेन. एप्पल लोगो. क्योंकि इसमें कोई यूज़र का नाम वगैरह नहीं है, हमने इसको सेटअप किया था, तो macOS लिखा हुआ है, इसमें कुछ छुपाने वाला नहीं है. तो हमने इसमें जो इनिशियली लगा हुआ था 2.2 गीगाहर्ट्ज लगा हुआ था, और हमने इसमें इंस्टॉल किया है 2.6 गीगाहर्ट्ज.
ओके, क्योंकि लॉजिक बोर्ड पे हम पीछे देख सकते हैं 2.2 गीगाहर्ट्ज़ के साथ ही आया था। SR3YY है उसका सीरियल नंबर, SR नंबर। और हमने जो इसमें इंस्टॉल किया है वो है SR3YZ, तो इट्स एन अपग्रेड। और टेम्प्स की अगर मैं बात करूँ इसमें, तो अभी के लिए तो नॉर्मल है 44, 43, 40। ओके, तो टेम्प्स तो अभी के लिए नॉर्मल है CPU के। अब मैं इसमें स्ट्रेस देने के लिए एक ब्राउज़र इंस्टॉल कर लेता हूँ जल्दी से। ये हमारा क्विक टेस्ट है, ये हमारा जो नॉर्मल लॉन्ग वे में टेस्ट करते हैं हम, ये वो टेस्ट नहीं है। ओके, तो इसमें हम ब्राउज़र के थ्रू इस पर स्ट्रेस देते हैं ऑनलाइन सॉफ्टवेयर रन करके। और लॉन्ग रन में हम मशीन को 1 से 2 दिन के लिए पहले टेस्ट करते हैं। अभी पहले मैं इस पर एक्टिविटी मॉनिटर थ्रू इसको मॉनिटर करूँगा कि CPU पे कितना स्ट्रेस है। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर अभी इस ग्राफ के थ्रू हमें पता चल रहा है कि CPU पे कितना स्ट्रेस है। अपडेट फ्रीक्वेंसी बढ़ा देता हूँ मैं। तो सिस्टम का यूसेज 0.57 और यूज़र का यूसेज कुछ भी नहीं है। ठीक है, तो मतलब सिस्टम पे बिल्कुल लोड नहीं है, कोई लोड नहीं चल रहा है अभी, और टेम्प्स भी बिल्कुल नॉर्मल है। ओके, अगर मैं टेम्परेचर्स की बात करूँ तो टेम्प्स बिल्कुल नॉर्मल है 45, 43, 47, 35। ओके, और अब हम आते हैं इसको स्ट्रेस देने पे। तो क्रोम ओपन कर रहा हूँ मैं। पहले क्या था इस पर, अनलेस अनटिल हम स्ट्रेस नहीं दे रहे हैं इस पर मशीन चलती थी, अच्छी रन करती थी। अभी तो मैं हीट सिंक पे हाथ भी रख पा रहा हूँ, पहले हीट सिंक पे भी हाथ नहीं रख पाते थे, इतना ज़्यादा ओवर हीट होती थी ये। इवन दो हम उस पर कोई लोड नहीं दे रहे हैं तब भी। ओके, सर्च फॉर स्ट्रेस माई GPU, स्ट्रेस माई GPU। ओके, we are going for stress test. Okay, GPU and CPU simultaneously. ओके, इसमें हमने स्ट्रेस सेलेक्ट किया है, बेंचमार्क नहीं कर रहे। ओके, और जैसे ही मैं स्ट्रेस टेस्ट स्टार्ट करूँगा आप इसमें पीक देख लीजिएगा। ठीक है, मैंने स्टार्ट कर दिया है और हमारा कंप्यूटर लैग होना स्टार्ट हो गया है, तो दैट मीन्स कि CPU पे अब लोड आने वाला है। थोड़ा सा टाइम लेगा नॉर्मलाइज करने के लिए, क्योंकि एकदम से CPU पे लोड दिया है। तो ओके, ग्राफ आगे नहीं बढ़ रहा है अभी के लिए। फ़ैन की आवाज़ बढ़ने लगी है, फ़ैन के RPMs बढ़ रहे हैं धीरे धीरे। ओके, अभी इसमें स्ट्रेस नहीं दिख रहा है आपको, बट इस पे पता चल रहा है हमारे हमारे वो जो टेम्परेचर्स हैं 89, 97, 95 जो CPU कोर के हैं, तो CPU पे स्ट्रेस आ रहा है। ओके, और टेम्प्स की हम देख सकते हैं 400 RPM, 4000 RPM पर ऑन गोइंग चल रहे हैं, और मैक्स 59, 6000 RPM तक जाएंगे। तो हीट सिंक गर्म होनी स्टार्ट हो गई है। ओके, तो मैं फ़ैन को करता हूँ फुल ब्लास्ट पे।
ऑन फुल ब्लास्ट। और टेम्स की बात करें तो 91, 97, 97 इज़ फॉर कोर 3, 94, 96, 92, 98, 77 GPU कोर, इंटेल GPU 87। और सारे टेम्स नॉर्मल है। PCH टेम्प बिल्कुल नॉर्मल है 52, 58। तो 100 क्रॉस नहीं करेंगे, बट स्ट्रेस पे जाने पर ये इतना तो करेगा ही करेगा। इसको लोअर हम लेके जा सकते हैं अगर कस्टमर इसमें थोड़ा और एस्टिमेट मतलब थोड़ा और खर्चा करेगा, तो इसको एक टाइम्स और हम नीचे लेके जा सकते हैं। ज़्यादा डिफरेंस नहीं आएगा, 3 to 4 डिग्रीज का डिफरेंस आएगा, बट लॉन्ग रन में 3 to 4 डिग्रीज का डिफरेंस बहुत ज़्यादा होता है। ओके, थर्मल पैडिंग के थ्रू और थर्मल पेस्ट जो अभी हम लगा रहे हैं वो उसको और अपग्रेड करके अगर हम इसमें लगाएं तो ये टेम्परेचर थोड़े और नीचे जा सकते हैं, 90 की रेंज में आ सकते हैं, 93, 92, 97 तक है। तो ये सारे टेम्परेचर नीचे आ सकते हैं, कंट्रोल हो सकते हैं, बट देखेंगे अभी अल्ट्रासोनिक क्लीन करने के लिए। बट अभी तो हमारा लैपटॉप बिल्कुल स्टेबल है, वर्किंग है, और स्ट्रेस पे भी अच्छा लोड ले सकता है, अपना काम कर रहा है जैसे कि इसको काम करना चाहिए, जो कि पहले नहीं कर रहा था। पहले स्ट्रेस टेस्ट पे जाते के साथ ही जैसे टेम्प्स ऊपर ऑलरेडी टेम्प्स के हाई रहते थे, अगर सिस्टम लोड पे नहीं है फिर भी हमारा CPU थ्रॉटल करता था और गर्म होता था काफ़ी ज़्यादा, और जैसे ही इसको स्ट्रेस पे डालते थे मशीन मेरी रीस्टार्ट हो जाती थी। अब वो केस नहीं है हमारा, अब ये चीज़ें हमारी सॉल्व हो गई हैं मोस्ट प्रोबेबली, क्योंकि काफ़ी देर हो गई है स्ट्रेस टेस्ट चलते हुए भी। और अगर मैं स्ट्रेस टेस्ट बंद कर दूं, फॉर एग्जांपल अगर मैं अभी क्रोम क्विट कर दूं, तो क्विटिंग में भी टाइम लगेगा। ये 2141 is far better than 1990 in terms of processing and everything. 2141 एंड वो भी i9 वेरिएंट उसका बहुत ऑप्टिमाइज्ड है। और अभी वैसे कतलीना यूज़ कर रहा है OS, मुझे नहीं लगता ये रिस्पॉन्ड कर रहा है अभी। ओके, बहुत लेट रिस्पॉन्ड कर रहा है। तो टेम्प्स देखिए, मैं इसको स्टॉप करने वाला हूँ, और स्टॉप करते के साथ ही टेम्प्स जैसे ही मैंने स्टॉप किया टेम्परेचर कितनी जल्दी इसके गिरे जैसे ही स्टेप से गया। ओके, मैंने स्ट्रेस टेस्ट रोक दिया है, और अब ये भी लोड होना स्टार्ट हो जाएगा कुछ ही देर में। फिफ्टी फोर, 52। ये भी लोड होना स्टार्ट हो गया, चलने लगा है। ओके, और टेम्प्स वापस नीचे आ गए, जो कि एज यूजुअल आना चाहिए। और फैन अभी भी क्रैंक कर रहा है क्योंकि वो मैंने कांस्टेंट वैल्यू पे सेट कर रखा है। ऑटो कर दूंगा तो लोअर वैल्यू आ जाएगी। ओके, मैक्स पे नहीं काम कर रहे, अब थोड़ा कम हो गए। धीरे धीरे जैसे टेम्परेचर सारे नॉर्मल हो जाएंगे ये भी वापस अपने इस पर आ जाएगा। 43, 46 टेम्परेचर नॉर्मल हो गए। ओके, तो इस मशीन ने हमारा स्ट्रेस टेस्ट पास कर लिया है, शॉर्ट वाला। अभी लॉन्ग में तो हम इसको 3-4 घंटे अच्छी तरीके से इसको टेस्ट करेंगे। उसके बाद फिर इसको हम रेंडरिंग पर टेस्ट करेंगे, GPU वगैरह टेस्ट करेंगे, कोई इसमें रैंडम क्रैशेस तो नहीं है। वो सारी चीज़ें करने के बाद ये कस्टमर के पास जाएगा। ओके, तो आई होप आपको इस केस से कुछ सीखने को मिला हो, और मैं आपसे मिलता हूँ ऐसी ही एक इंटरेस्टिंग नेक्स्ट वीडियो में। ओके, तो आज के लिए मैं इतना ही रखता हूँ, आपसे मिलूँगा मैं नेक्स्ट वीडियो में। शट डाउन करते हैं मशीन को। देख सकते हैं सेम मशीन है। ओके, थर्मल पेस्ट जो हम यूज़ करते हैं सेम CPU रिप्लेसमेंट वाली मशीन है। ओके, साइनिंग ऑफ, और अब हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।
मैं भी दूसरी तीसरी बार बोल रहा हूँ ये। बाय।